ये है मॉकिंग बर्ड, जिसे कैक्टस किलर भी कहा जाता है क्योंकि ये बड़े बड़े कैक्टस पर बैठकर पूप करती है और इनके पूप में होते हैं पीले रंग के रेगिस्तान के सबसे कीमती डिस्ट्रिक्ट सीड्स। इन सीड्स का एक ही काम होता है कैक्टस के होल में जाना। दिन के समय इनके टेंटिकल निकलते हैं जिसके आगे एक सक्शन कप होता है और ये टेंटिकल कैक्टस के ऊपर चिपक कर रात का इंतजार करता है। जैसे ही अंधेरा होता है तो कैक्टस सांस लेने के लिए अपने पोर्स को खोलता है जिससे कि ये ऑक्सीजन बाहर छोड़ सके और CO2 ले सके, लेकिन उसी समय टेंटिकल पोर्स में घुसकर कैक्टस को खाने लग जाता है। फिर 1 साल बाद ये कैक्टस को चीर कर खूबसूरत और चमकीले फूल के रूप में बाहर निकलता है। इसके बाद दूसरे बर्ड पॉलिनेट कर देते हैं और फिर से इनमें फल लग जाते हैं। फिर इन फलों को मॉकिंग बर्ड खाकर फिर से दूसरे कैक्टस पर पूप कर देती है और ये साइकिल लगातार चलता रहता है।